आज हम पीसी बिल्ड आपके लिए लेके आए हैं 1,18,000 का। और इसमें कंपोनेंट्स के बारे में बात करें तो इसमें अपन ने यूज किया है Ryzen 5 9600X का प्रोसेसर रहेगा। एंड इसमें अपन ने बोर्ड पेयर किया है B650M गेमिंग प्लस वाईफाई DDR5 बिल्ड है ये पूरा। और इसमें अपन ने 16x2 रैम यूज किया है और 1TB Gen 4 की SSD यूज की है। इसमें अपन ने ग्राफिक कार्ड के बारे में बात करें तो इसमें अपन ने यूज किया है 4070 Zotac का 12GB का ग्राफिक कार्ड है। और इसमें अपन ने कूलर डाला हुआ है एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से 240 ARGB कूलर रहेगा। और इसमें अपन ने 4 फैंस फुल 80 का कैबिनेट है। एंड इसमें अपन ने SMPS यूज किया है डीपकूल की तरफ से आता है PM750 80 प्लस गोल्ड SMPS रहेगा। टोटल पीसी बिल्ड की कॉस्टिंग जाती है 1,18,800 ऑल इंक्लूसिव ऑफ GST के साथ। एंड ऑल ओवर इंडिया COD अवेलेबल।